गाइस, आपने पहले वीडियो में मतलब ऐसे फुल वीडियो में आपने मुझे और मेरे फ्रेंड को मेकअप करते हुए देखा था। तो आज हम फुल वीडियो में आपको कैंडी ख़त्म करने का चैलेंज कर रहे हैं। तो चलो फटाफट से शुरू करते हैं। और आज भी मैं मेरे दोस्त के साथ ही करने वाली हूँ चैलेंज। और ये है स्प्रुआ तांबे 124। इसके भी वीडियो को जाकर और उसके भी वीडियो को जाके सब्सक्राइब कर देना, और मेरा भी। और प्लीज़ कमेंट में बताना कि आपका फेवरेट चॉकलेट कौन सा है। हाँ, तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिवाइड करके लेंगे। नहीं गाइस रुको, मैं आपको चॉकलेट दिखाती हूँ। वेट मोमेंट, अभी मैंने तो क्या किया, देखो। नहीं अबे ऐसे नहीं यार, ये देखो भाई, अब देख सकते हो ये क्या बोलते हैं इसे, इमली चॉकलेट है। ये इमली है और ये हजमोला है। छोटे बच्चों की तरह खा रहे हैं हम। और ये है चॉकलेट्स जो हम क्या स्ट्रॉ जैसे, और ये चॉकलेट कॉइन्स जैसे कि हम चौकी खाते हैं वैसे ही, बहुत उसमें कैंडी है। चलो गाइस हम शुरू करते हैं अब वीडियो। चलो सबसे पहले मैं लेके आती हूँ सीजर। 1 मिनट। पहले बांट ले, तू बांट में आ गया। चलो मैं बांट लेती हूँ गाइस। ये हजमोला इधर है। तो गाइस ये 2 तेरा, ये 2 मेरा, ये 2 तेरा, अबे ये 2 मेरा, ये 2 तेरा, ये 1 मेरा और ये 1 तेरा। हाँ ठीक। तो ये एक्चुअली इमली है बट बहुत ही है ये हजमोला हम बहुत सारे रहते तो इसीलिए हम बाद में बांट कर खाने वाले हैं। आइए चलो। तो चलो गाइस, अब इधर आना, खुद का चैनल है, मुझको दिखाती है। तो गाइस हम शुरू करते हैं। एक मिनट। करते ओके, देयर यू गो। तो गाइस आपको क्वेश्चन ही पड़ा होगा कि हम दोनों मतलब आपस में मराठी क्यों बोलते हैं, क्योंकि हम दोनों का लैंग्वेज मराठी है, मातृभाषा महाराष्ट्र। तो चलो गाइस स्टार्ट। और आपको हमारी ऐसे ही न्यू वीडियो मराठी में चाहिए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब और कमेंट में भी ज़रूर बताना। हाँ, और आपका लैंग्वेज भी बताना और देश भी बताना। हाँ, और आप कौन सा चॉकलेट पसंद है वो भी बताना। तो चलो गाइस हम स्टार्ट करते हैं। अभी क्या खाने का पहले? सबसे पहले हम खाएंगे कैंडी। नहीं, ये कैंडी है ना, हम लास्ट को खाएंगे। सबसे पहले हम सोने का चॉकलेट खाएंगे। इमली खाएंगे, इमली नहीं, इमली बाद में। ठीक है, पहले इमली, उसके बाद सोने का चॉकलेट। देखो कैसे चमक रहा है। देखो तो मुझे ऐसे ही लगता है कि इसमें ना बहुत कम रहते, तो हम ये पहले खाते हैं। हाँ। बाद में हम गोल्डन वाला चॉकलेट खाएंगे। और बाद में ये वाला। देखो कितना गोल्डन है ना, चमक और रहा है। बाद में हम इमली खाएंगे। चलो स्टार्ट करो। स्टार्ट करते हैं। कैची दे, कैची दे। हमें कैसा होगा ये गाइस, ये देखो सूरज में आपको ना आपको दिख रहा है क्या सूरज में? तो क्योंकि हमें दिख रहा है। और इत्तू सा ही है चॉकलेट, और इत्तू सा चॉकलेट है, इत्तू सा चॉकलेट है। देखो ये यहाँ से भी, वो भी थोड़ा सा ही है। हाँ क्या यार, उन लोगों ने चूना लगा दिया हम गर्ल्स को, फंसा दिया। तो चलो गाइस, मैंने तो काटा, मैं अभी खाऊंगी। ये देखो गाइस, मुझे नंबर कितना बहुत कम मिलता है इसमें। अब देख 1 रुपए का है। ये देखो गाइस, आ जाना। ये देखो तो आया बहुत। ये देखो ऐसे। अबे यार, अरे मुझे तो आ ही नहीं रहा। बहुत अच्छा है भाई, ऐसे कौन खाता है? अबे तूने काटा नहीं है अच्छे से। बाकी ना जरा डोए फोड़। तो गाइस मैं अभी खाऊंगी। इसको तो डिफिकल्टीज आ रहे हैं, मैं तो खाऊंगी आराम से खाऊंगी। अभी मुंह में पहले से आ गई। अबे आने देना। बहुत अच्छा है। इसके लिए अच्छा, मुझे भी अच्छा, इतना सही लगता है। बाय। तो गाइस आप और हाँ गाइस, आपका बेस्ट फ्रेंड का नाम क्या है वो ज़रूर कमेंट में बताना। खाया गया। एक पैकेट नहीं हुआ, मेरा तो एक पैकेट ख़त्म हो गया। मैं इसको बहुत साफ करके खाऊंगी।
ये देख मेरा हाथ गया है। चलो हो गया। हो भी गया। चलो अभी सेकंड पैकेट। पैकेट नहीं, पैकेट मेरा भी हो गया ये वाला। आता था। हाँ सर नहीं कही अब नहीं कही कुछ नहीं। अरे तो कौन सा मातृभाषा इसका स्टार्ट भी हो गया। मैंने तो खाया भी। ये देखो देखो गाइस, ये देखो कितना साथ है इधर से। ये भाई साहब लिखा है। गाइस आपने नहीं देखा ना, ये नीचे गिरने वाला था। आप भी जल्दी से जाके, ये क्या है इसका नाम, राबोई माला मलाई, राबड़ी मलाई। रबड़ी मलाई। इसने बताया क्या बोला? राबोडी मला। मिलता है, मीठा है। तो गाइस देखो हमारे पास बहुत कम चॉकलेट्स बचे हैं, देख सकते हैं गाइस। अरे तेरा ले। चलो गाइस हम 3 ही बच्चे हैं। क्या करिए रे पागल लड़की। तू ही है गाइस। तो हाँ गाइस, यही नहीं मेरे बेस्ट फ्रेंड, मेरे और बेस्ट फ्रेंड्स हैं, पर वो अभी इधर नहीं है। और मेरे एक बेस्ट फ्रेंड का आज बर्थडे भी है। तो गाइस आपको बताया नहीं बताया, हम दोनों बचपन से बेस्ट फ्रेंड थे। हाँ, और एक ही स्कूल में पढ़ते हैं, हाँ। एक ही ट्यूशन में जाते थे। अब किसने बदल दिया? हाँ मैंने बदल दिया। और इसने पहले सुषमा पाटिल स्कूल में जाती थी, अब MNR में आ गई। हाँ, अभी मेरा नंबर ना MNR में लगा था। अभी इधर ही बाजू के स्कूल में था मेरा। बाजू के स्कूल में था। मुझे बहुत पसंद है। भूत गाइस कितना है यार, निकल रहा नहीं है मेरा तो हो गया। गाइस तो हमारा तो आपके बेस्ट फ्रेंड का एज और तुम्हारा एज बताओ, क्योंकि मेरा एज है 11 और इसका भी 11 ही है, दोनों सेम ही है। क्योंकि हम बचपन से ही फ्रेंड हैं। बचपन से जो फ्रेंड होता है उनका एज सेम। अभी मैं 1 मिनट में आती हूँ। डस्टबिन में डाल। तो गाइस हम चॉकलेट कॉइन खाने वाले हैं। चलो चॉकलेट। रुको अबे यार क्या हो रहा है? इधर आगे क्यों ना, पीछे रखना। तो गाइस चलो अभी मेरा एक मातृभाषा का हो गया। मातृभाषा देखो सोने का चॉकलेट खा रहे हैं। अबे पर ये निकल के हमारा चमक रहा है दिख रहा है क्या? चमक रहा है ये ना भाई साहब, मेरा भी चमक रहा है देखो। ये चला हम एक ये खाते हैं। मैं तो मैं ये खा रही हूँ पहले। अबे कैसे निकालते? मैंने तो निकाल ही दिया। देखो इधर क्या लिखा है, बेस्टो। ये काय ऐसा- काय ये ऐसा कौन सा कलर है? व्हाट हैपन। अबे चल देख सकते ये देखो यार कि ऐसे कुछ कलर है। आई थिंक ये कैरामल का है। टूट गया। ये गई है उधर। क्या बताए क्या करने को गई है? तो गैस मुझे समझ नहीं है ऐसा कौन सा कलर है गाइस। चल खा भी लिया। मुझे बहुत गंदा है ये, मुझे नहीं चाहिए। मैं इसे स्टार्ट करती हूँ। टाकून त्याची काय पण घेते बाई। इसे स्टार्ट करते, देखो अच्छा लगा। पापा ये देखो इसका। मेरे तो ऐसे है। जाने दो गाइस किसको इमली अच्छा लगता है? प्लीज कमेंट में बताना। और सबसे ये किसको अच्छा लगता है प्लीज कमेंट में हजमूला बताना। मैं नाम बोलना। काले में खट्टा।
ये डाल रहे, मुझे नहीं चाहिए, डाल रहे, मैं डाल रही हूँ। चलेगा ना? लग गया। ये देखो, खा भी लिया। बहुत ही अच्छे हैं। चलो अभी हाजमूला स्टार्ट करते हैं। हमारे पास बहुत कम टाइम बचा है, तो चलो फटाफट से। कम नहीं, ज़्यादा है। ज़्यादा है देखो तो मैं 26। ओके। चलो गाइस, ये कैची रख, नहीं चाहिए हमें। तो गाइस चलो हम खाते हैं। गाइस पहले हम खाने से पहले आप ये देख करो और इसके अंदर, अबे यार क्या है यार, मला रुको। अबे मला पर एक मिनट तो क्या क्या कर रहे हैं भाई? वो हजमूला नीचे गिरेगा। तो गाइस पहले आप देख सकते ये आप देख सकते हो। अबे यार यार है कि ये देखो गाइस, ये देखो गुजु गुजु क्या करें। तो गाइस हम एक एक करके ट्राई करेंगे। इसमें देखो। चलो हम दो करके ट्राई करेंगे। हाँ 2 ले। अच्छा तूने 3 लिया? 2 3 लिया। मुझे एक दे चल। जावाई चेत नहीं। आमद के ऊपर आमद खाया है। आम्बर। तो गाइस और हाँ, हमारे YouTube चैनल में जो भी वीडियो, प्लीज़ जल्दी से जाकर लाइक एंड सब्सक्राइब करना, ताकि हमें मतलब रिप्लाई मिल जाएगा कि आपको हमारी वीडियोस बहुत पसंद है। तो गाइस मैं क्या बोल रही, तो देखते हैं इसका फेवरेट चॉकलेट कौन सा था। तेरा फेवरेट चॉकलेट कौन सा था? इसमें से हमने जो खाया है ना, कौन सा था? सच बता। सेम यार, हजमोला इज द बेस्ट। हजमोला। और हाँ, आपको ब्लैकपिंक और BTS पसंद है तो चलो खा लो। खा लो। ए चुप। और मैं क्या बोल रही थी? ब्लैकपिंक और BTS। हाँ, ब्लैकपिंक और BTS आपको पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना। अरे ये ही नहीं, दूसरे वीडियो को मेरे भी इसके बेस प्रुहा तांबे 1 to 4 बहुत है। और मैंने चबा भी लिया। थोड़े से नंतर हो गया। दोन बस। हम अबे यार, तो चल 1-2 ले ले तू। अबे तूने 3 लिए। तो हमारा होगा खाने का। तो गाइस इधर ही हमारा वीडियो। चलो तो हम बाय बाय। 1 मिनट आपको देखना है। 1 मिनट बाय गाइस, बाद में दिखाएंगे जो दिखाना है वो। बाय। और प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना, इसके भी और मेरे भी। बाय। हम नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं। हाँ बाय, गुड आफ्टरनून।